सो गाइस अभी पुणे में बहुत बारिश हो रही है। ये देखो हमारी नर्सरी पूरी पानी में डूबी हुई है। मैं बताता हूँ, ये देखो इधर तक पूरा पानी आया हुआ है, यहाँ भी पानी है, दिखाता हूँ पूरा। तो ये देखो पूरा पानी चल रहा है, जैसे इधर ही नाला बना है और पूरा पानी चालू है। ये पूरा प्लांट हमारा डूबा हुआ है, पूरा प्लांट डूबा है, इधर बचा हुआ है। तो स्टैंड के नीचे भी पानी चल रही है, देखो पूरा रनिंग वाटर एज लाइक पोखर, एज लाइक नदी। ये देखो पूरा गुलाब में भी पानी आ गया, गुलाब के नीचे पानी है, पूरा पानी रनिंग है पूरा। और सेरामिक का पॉट आधा से ऊपर भी डूब चुका है। हमारा दर्द कैसा लगा आप हमें कमेंट कर सकते हो।